भूकंप क्यों आता है? जमीन जितनी शांत दिखती है, अंदर से उतनी ही एक्टिव है। धरती की सतह बहुत सारे टुकड़ों यानी प्लेट्स से बनी है, जो लगातार हिलती डुलती रहती हैं। जब ये प्लेट्स आपस में टकराती हैं या खिसकती हैं, तो अंदर बहुत ज्यादा एनर्जी जमा हो जाती है। और जब ये एनर्जी एकदम से बाहर निकलती है, तो जमीन हिलने लगती है। इसे ही कहते हैं भूकंप। कभी कभी ये हल्का सा झटका होता है, और कभी बहुत तेज, जो सब कुछ हिलाकर रख देता है। और इसीलिए भूकंप आने से पहले या बाद में अक्सर आफ्टरशॉक्स भी आते हैं। और ऐसी ही मजेदार बातों के लिए फॉलो जरूर करना।